पिछली रात का सावन कुछ बातें हमसे कह गया। शायर के कानों ने सुनकर वो कागज पर लिख गया। सावन कह रहा था हमसे, दूरी मिटाने आया हूँ मैं। जमीन और आसमान की ठंडक हूँ मैं, किसी के नैनों की। एहसास की बूंदे बरसाता हूँ, जो दिलाए याद तुम्हें तुम्हारे प्यार की। सांसों में ठंडक भर जाती है, जब आती है खुशबू इस मिट्टी की। तोहफा बन के आया हूँ, बादलों का बंजर जमी के लिए। आया हूँ मैं इस जगह पर, किसान के आंसू पोंछने के लिए। पर्वतों से निकलता हूँ मैं, झरने बहाने के लिए। हरियाली के साथ खिलते हैं फूल, कुदरत को सजाने के लिए। जब महसूस करता है शायर मुझे, पकड़ कर बूंदे अपनी हाथों में, सुनकर कहता है वो मेरे मन की बात आपसे।